18 की उम्र में देखो बज गई शहनाई। बहू तो बन गई बेटी ना बन पाई। लाख करे कोशिश पर फिर भी गड़बड़ हो ही जाती है। कभी सास से कभी ननद से बड़बड़ हो ही जाती है। बेलन वाली बहू है पर लड़की बिल्कुल गऊ है। बेलन वाली बहू